करो जिससे वाटर प्रूफ थोड़ा सा छिड़क दो हल्का सा और सफाई वफाई कर लो जितना भी है, ठीक है ना। हाँ सारा सफाई कर लो, मलबा निकाल के और मार के सारा तो उधर टाइम मसाला रहने देना उसको। वो वाला तार वाला जो है उसको फिर से बन जाएगा। वो हिल गया होगा ना? नहीं हिला तो नहीं। बढ़िया से करो, इसको कंप्लीट कर लो। नीचे का जो है फिर नीचे का जो है टेस्ट मंगाता हूँ उसके बाद